अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम बैटरी रिपेयर करेंगे P180S। ये ओसाका कंपनी की है। ये हमारे पास ऑर्डर आया है। इसकी पुरानी बैटरी रिप्लेस में नहीं आई थी, ये सिर्फ रिपेयरिंग के लिए ऑर्डर आया। हम ये तैयार कर रहे हैं। ये हम नेगेटिव वाली प्लेट को साफ़ कर रहे हैं। जैसा मैंने पहले भी आपको बताया था कि इसमें कचरा लगा हुआ होता है, क्योंकि ये सेकेंड हैंड प्लेट होती है, इसमें एसिड लगा हुआ होता है। तो खुश्क करने के बाद इसकी सफाई करनी पड़ती है। ये पॉजिटिव वाली प्लेट है, इसमें भी इसी तरह से सफाई करनी पड़ती है। अगर सफाई नहीं करेंगे तो ये टांका नहीं लगेगा। जब हम गैस बत्ती की मदद से टांका लगाएंगे, इसके साथ लेड चिपकेगा नहीं। तो इसके हम लिंकें निकाल लेंगे। ये हम इसकी लिंकें निकालना शुरू कर रहे हैं। हमने इसका बॉक्स जो है वो भी साफ़ कर लिया, वॉश कर लिया, प्लेटें भी साफ़ कर ली हैं। अब इसकी जो लिंकें अंदर में इस्तेमाल होंगी बैटरी के, वो वाली साफ़ कर रहे हैं। रिपेयर करेंगे, ये बनाएंगे। पुराना लेड है, इसको गर्म करेंगे हम स्टोव पर, और इससे हम लिंकें बनाएंगे जो इसके अंदर इस्तेमाल होंगी बैटरी के अंदर। क्योंकि इसमें नेगेटिव पॉजिटिव के क्रॉस डलते हैं, तो उसमें अंदर लिंकें लगती हैं। ये जो इसमें हम नेगेटिव वाली एक लिंक बनाएंगे, एक ही लगेगी। पॉजिटिव वाली इसमें 5 लगेंगी, इसलिए हम 5 बनाएंगे, और 2 किलियाँ लगेंगी इसके अंदर। ये देखिए, हमने 3 लिंकें बना ली हैं। एक नेगेटिव वाली है, 2 पॉजिटिव वाली हैं। ये हम चौथी लिंक बना रहे हैं। अच्छा, बैटरी में जो लेड है ये भी यूज़ में होता है। पुरानी बैटरी को खोलते हैं, उसी में से निकलता है जो पुरानी बैटरी को। तो जब इसको गर्म करते हैं, जो एसिड की वजह से गल जाता है, ख़राब हो जाता है, वो कचरा बन जाता है। जो सही लेड है वो साफ़ होकर फिर से इस्तेमाल में आ जाता है। ये देखिए, हम पुरानी लिंकों को जो है गर्म कर रहे हैं लेड की। तो ये गर्म होने के बाद साफ़ हो जाएगा, और जो ख़राब है, गला हुआ है, वो कचरा बच जाएगा। ये एसिड की वजह से गल जाता है। और वैसे भी एसिड में जो है सबसे ज़्यादा लाइफ इसी की आई है। अब लोहा लगा लें, तांबा लगा लें, पीतल लगा लें, सिल्वर लगा लें, उसमें यह है कि वो बहुत जल्दी जो है गल जाते हैं एसिड की वजह से। 2 माह 4 माह में गल जाते हैं। तो इसमें ज़्यादा जो है यही चीज़ चली है कि साल 1.5 साल ये चल जाता है, गलता नहीं है इतनी जल्दी। ये एसिड के अंदर इस्तेमाल हो जाता है। ये देखिए, हमने 2 किलियाँ भी बना ली। इसमें हमने 6 लिंकें बनाई हैं। एक हमने इसमें नेगेटिव वाली बनाई है, 5 पॉजिटिव वाली बनाई है। और अब हम ये राड बना रहे थे जो इसके अंदर इस्तेमाल होंगे। इसी तरह से अब हम इसके ग्रुप बनाएंगे। ये डाई को हम गर्म कर रहे हैं, इसमें नमी है। ये देखें, ये जैसे ही हमने इस पर गैस बत्ती चलाई है तो इसमें पानी निकल आया। अगर ये आप इसको गर्म नहीं करेंगे, ऐसे ही टांके लगाएंगे, प्लेटें डाल के ग्रुप बनाने की कोशिश करेंगे, फिर ये सिक्का जो है ऊपर उठेगा गर्म होने के बाद। क्योंकि इसमें अगर नमी आएगी सिक्का गर्म होने के बाद लेड में, तो फिर जो है ऊपर उठेगा, ख़राब करेगा सेल को। ये देखिए, हम लगा रहे हैं इसमें नेगेटिव वाली प्लेट है। ये हम P180S ओसाका कंपनी का है ये बॉक्स। ये वाली बैटरी हम रिपेयर कर रहे हैं। ये हम 3 अदद ग्रुप जो है एक साथ बना के निकालेंगे। इसमें एक एक प्लेट लगाई है हमने। अब हम डाई को बंद कर रहे हैं। अब हम ये अलग-अलग ग्रुप बने, इसलिए इसमें कार्बन बुश लगा रहे हैं। ये देखिए, ये हमने कार्बन बुश लगा दिए, साइडों में भी लगा दिए, ताकि जो फालतू लेड है गर्म होने की वजह से बाहर ना निकले, सेल बन जाए, खूबसूरत बने। अब हम गैस बत्ती की मदद से सब प्लेटों को आपस में जोड़ेंगे, ये इनको टांके लगाएंगे। ये देखें, ये गैस बत्ती की मदद से हम सबको आपस में मिला रहे हैं और एक ग्रुप की शक्ल में बना रहे हैं इसको। ये देखें, जब हमने इसमें डाई में लगाई हैं प्लेटें तो वो सिंगल सिंगल थी। अब हम इनको जो है आपस में जोड़ के एक ग्रुप बना देंगे इसका। ये देखें, ये कार्बन लगाने का असल मकसद यही है। ये देखें, सिक्का जो है लेड गर्म होने के बाद बाहर ना निकले, फालतू में सेल की खूबसूरती को भी ख़राब ना करे। जो हम इसमें बना रहे हैं, सेल ग्रुप बना रहे हैं, तो इस वजह से। और जो है मज़ीद ये है कि हमने इसमें 3 ग्रुप एक साथ ही बनाए हैं, उनको भी अलग-अलग रखे। ये हमने पानी की मदद से ठंडा कर लिया। अब हम ये ग्रुप बाहर निकाल रहे हैं। ये देखिए, ये हमने सिंगल सिंगल प्लेट लगाई थी, इनको गर्म करके ऊपर से भी लेड लगाया और इसको एक सेल की शक्ल में बना दिया हमने। अब हम इसी तरह से ये पॉजिटिव वाली प्लेटें लगा रहे हैं। ये भी हम 3 सेल एक साथ ही निकालेंगे। ये देखें, इसमें भी हम सिंगल सिंगल प्लेट लगा रहे हैं। ये हमने लगा दिए हैं। अब हम फिर से डाई को बंद करेंगे। इसमें हम
लगाएंगे, कार्बन बुश सब कुछ लगा दिया हमने। अब हम फिर गैस बत्ती की मदद से, अच्छा इसमें पॉजिटिव वाली ये है कि इसमें लिंकें लगेंगी, क्योंकि ये दूसरी तरफ निकलेगी। पॉजिटिव वाली लिंक लगाएंगे, ये अंदर जाके डब्बे में जो सुराख होता है उससे दूसरी तरफ निकलेगी, नेगेटिव की तरफ। फिर वहाँ से हम जो है गैस बत्ती की मदद से दोबारा टांका लगाएंगे। ये मैं मज़ीद आगे आपको बताऊँगा, जैसे जैसे हम इसको बना रहे हैं इसी तरह से मैं आपको बताता जाऊँगा। ये देखें, ये हमने एक सेल बना दिया। अब हम इसी तरह से दूसरा सेल भी बना रहे हैं। इसमें लिंक को टांका नीचे से ही लगाया जाता है। अगर आप पहले इसमें लेड डाल देंगे काफ़ी सारा और टांका नहीं लगेगा, फिर आपकी लिंक जो है मज़बूत नहीं होगी, वो टूट जाएगी। जैसे कि आप इसको गाड़ी में लगाएं स्टार्टर मोटर के लिए, तो फिर ये लिंक टूट जाएगी, टांका टूट जाएगा, जिस वजह से बैटरी फिर बस्ट हो जाएगी। इसलिए जब आप लगाएं लिंक रखें तो लिंक को नीचे से ही जो है टांका लगा लें। अगर नीचे से टांका लगा के मज़बूत करेंगे आप, ऊपर जितना भी लेड लगाएंगे इसमें, तो फिर लिंक मज़बूत होती जाएगी। ये देखें, ये हम हल्का सा नीचे सिक्का डाल के पहले लिंक को हम साथ में टांका लगाते हैं, मिलाते हैं, उसके बाद ये कर रहे हैं। हमारी आज गैस बत्ती भी बार बार बंद हो रही है, क्योंकि आज हवा माशाल्लाह काफ़ी तेज़ चल रही है, मौसम ठंडा है। तो गैस बत्ती जैसे ही हवा ठंडी की वजह से नमी उठाती है तो बंद हो जाती है। ये देखें, ये भी हमने बना लिया। अब इनको भी पानी की मदद से ठंडा करेंगे। हमने इसके नेगेटिव वाले ग्रुप भी बना लिए, पॉजिटिव वाले ग्रुप भी बना लिए। ये देखें, ये हमने सारे इसके ग्रुप बना लिए। अच्छा, इसमें 6 ग्रुप जो है नेगेटिव वाले लगते हैं, 6 ग्रुप पॉजिटिव वाले, फिर जाके ये एक सेल की शक्ल में आएंगे। इसमें जो है हम आपस में क्रॉस करेंगे इनको। ये देखिए, हम साइड में कर रहे हैं, इनको साफ़ करेंगे। ये फालतू लेड जो है इसको साफ़ करेंगे। अगर ये लेड आपस में क्रॉस हो गया पॉजिटिव और नेगेटिव वाली प्लेट के साथ, फिर बैटरी करंट नहीं पकड़ेगी, वो सेल जो है करंट नहीं पकड़ेगा शॉर्ट हो गया तो, क्योंकि ये पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेटें आपस में क्रॉस डलेंगे इनके। ये देखें, ये हम साफ़ कर रहे हैं फालतू लेड जो है। ये देखें, ये पहले हमने जो है पॉजिटिव वाला ग्रुप साफ़ किया, अब हम ये नेगेटिव वाला ग्रुप साफ़ कर रहे हैं। इसी तरह से हम सारे ग्रुपों को साफ़ कर लेंगे। ये देखिए, ये भी नेगेटिव वाला है। ये हमने इनके सारे ग्रुप साफ़ कर लिए। अब हम ये देखिए, ये फिटिंग कर रहे हैं इनकी हम। अच्छा, इसमें एक प्लेट पॉजिटिव, एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव, एक नेगेटिव, इस तरह से जो है आपस में ये क्रॉस होंगे। ये देखें, ये हमने इसमें फ़िट कर दिया, एक पॉजिटिव वाली प्लेट, एक नेगेटिव वाली प्लेट, एक पॉजिटिव वाली, एक नेगेटिव वाली। और इसमें ये चीज़ है कि आप जब फिट करेंगे तो इसमें नेगेटिव वाली प्लेटें जो है वो 11 अदद आएंगी, पॉजिटिव वाली 10 अदद आएंगी। इस तरह दोनों तरफ जो है पॉजिटिव वाली प्लेट अंदर रहेगी और नेगेटिव वाली बाहर आ जाएगी, दोनों तरफ से। कभी कभार कोई प्लेट एक आधी टूट जाती है, निकल जाती है, जैसे हम ग्रुप बनाते हैं उसमें से टांका नहीं लगता है, तो उसमें कोई मसला नहीं आता, हम ऐसे ही लगा देते हैं इसमें। ये देखें, ये एक सेल बन गया, हमने इसको बॉक्स में फ़िट कर दिया। अब इसी तरह से हम दूसरे को भी बनाएंगे। ये देखें, एक पॉजिटिव, एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव, एक नेगेटिव, इसी तरह से हम लगा रहे हैं। दोनों तरफ जो है इसी तरह से लगेंगी। ये देखें, अब इसकी भी देखें, दोनों तरफ जो है बाहर प्लेटें निकली हैं वो नेगेटिव वाली हैं, क्योंकि नेगेटिव वाली प्लेटें 11 अदद है, पॉजिटिव वाली 10 अदद हैं। दोनों तरफ बाहर की तरफ जो प्लेट निकलेगी वो नेगेटिव वाली होगी, पॉजिटिव वाली अंदर ही रहेंगी। ये देखें, क्योंकि पॉजिटिव वाली को आप स्प्रेटर लगाएंगे, अगर इसमें आपने स्प्रेटर नहीं लगाया और ये शॉर्ट हो जाएगी आपस में, फिर बैटरी करंट नहीं पकड़ेगी। और स्प्रेटर भी अच्छे से देख के लगाएं कि प्लेट अंदर से शॉर्ट तो नहीं हो रही, कोई मसला तो नहीं कर रही। और साथ में हम ये पैकिंग लगा रहे हैं, ये भी कंपनी लगाती है। जब हम पुरानी बैटरी को खोलते हैं उसमें से लेड निकालते हैं और इसी में से ये निकलती है, ठंडी प्लेट भी, नेगेटिव वाली भी, और ये पैकिंग भी इसी में से निकलती है। ये देखिए, ये हमने मुकम्मल बैटरी इसी तरह से फ़िट कर ली है। अब हम इसके ये देखिए टांके लगा रहे हैं, जैसे हमने आपको अंदर से दिखाया, वो लिंकें लगी हुई थी, उनको अंदर से क्रॉस किया, टांके लगा दिए। अब हम ये ऊपर से इसका टॉप कवर लगा रहे हैं। ये नेगेटिव और पॉजिटिव, एक तरफ नेगेटिव है, एक तरफ पॉजिटिव है। ये देखें आप, इसमें जो इसका टॉप कवर लगा रहे हैं इसमें भी बुश लगा हुआ है, ये भी लेड का ही बुश होता है। इसको असल मकसद यही है कि आप जब टांका लगाएं, इसके टापे में जो बुश लगा हुआ है इसके साथ जो है टांका लगे। अगर इसके साथ टांका नहीं लगेगा तो ये आपका जो है ना पोल कमज़ोर बनेगा जहाँ पर आप टर्मिनल लगाएंगे। तो एक दो बार टर्मिनल खोलने और फिट करने की वजह से ना ये अंदर से हिलेगा, तो हिलने की वजह से ये टूट जाएगा, ये फिर सेल बेकार हो जाएगा। कोशिश करें जब भी आप बैटरी बना रहे हैं, कर रहे हैं,
तो इसके जो टापे में बुश लगे हुए होते हैं वो भी इसी के लेड के लगे हुए होते हैं, उसके 7 टांका लगाए हैं आप। ये देखें, ये जैसे मैंने लगाया है, बाहर से हमने इसकी डाई लगा ली थी जो हमने ख़ुद से तैयार करवाई हुई है, ये लैथ मशीन वाले से हमने तैयार करवाई थी। अब इनको ऊपर से सफाई करेंगे। ये अब हम इसके जो है पोल बना रहे हैं, जहाँ पर जो है बैटरी के टर्मिनल लगाए जाते हैं। आप गाड़ी में लगाएं या यूपीएस में लगाएं, इसमें ये टर्मिनल लगाए जाते हैं। यहीं से ये करंट जो है लेगी और देगी आपको, यानी कि चार्ज और डिस्चार्ज यहीं से होगी बैटरी, नेगेटिव और पॉजिटिव। एक सेल जो है 2 वोल्ट का होता है, इसी तरह से 6 सेल मिलके 12 वोल्ट बन जाते हैं। एक तरफ से ये पॉजिटिव वाली वायर आती है, एक तरफ से नेगेटिव वाली, और अंदर भी इसी तरह से होता है कि नेगेटिव और पॉजिटिव का आपस में क्रॉस डलता है, फिर ये 12 वोल्ट बनते हैं। अगर आप पॉजिटिव को पॉजिटिव से और नेगेटिव को नेगेटिव से भी क्रॉस करेंगे तो वो बैटरी भी नहीं चलेगी, क्योंकि वो गलत हो जाएगी, उल्टी चार्ज हो जाएगी। कुछ प्लेटें ठंडी बन जाएंगी गर्म, और कुछ गर्म वाली जो है वो ठंडी बन जाएगी नेगेटिव वाली, तो ये बैटरी फिर चलेगी नहीं इस तरह से। ये देखिए, ये हमने पोल बना दिए, ओके कर दिया। अब हम इसको जोड़ लगाएंगे। ये देखिए, अब हम जोड़ लगा रहे हैं। ये इसके लिए भी हमने टापे को पकड़ने के लिए साइडों में जो है ना बनाए हुए हैं, इसकी सरिये की मदद से हमने ये बनाए हुए हैं, लोहे की मदद से ना, ताकि ये टापा जो है साथ में पंच लगा रहे, और जब हम इसको गर्म करें काविये की मदद से ये ऊपर ना उठे और जोड़ जो है अच्छे से लग जाए। ये देखिए, हमने पहले टापे को ऊपर से गर्म किया, अब हम इसको ऊपर काविया चला रहे हैं ताकि इसमें झरी भी बन जाए और ये मज़बूती से जुड़ भी जाए डब्बे के साथ। जब ये जुड़ जाएगा मज़बूती से, फिर ऊपर से हम एक्स्ट्रा प्लास्टिक इसमें लगाएंगे, वो भी इसी का बैटरी का ही होता है, पुरानी बैटरी का ही जो टॉप कवर है, इसी को गर्म करेंगे। ये देखिए, ये हम गैस बत्ती पर इसको गर्म कर रहे हैं। गर्म करके जो इसमें झरी बनाई गई है उसमें एक्स्ट्रा प्लास्टिक फिलिंग करेंगे, वो इसको मजबूत भी करेगा और ख़ूबसूरत भी करेगा। अब आप इसमें अगर ऊपर से एक्स्ट्रा प्लास्टिक नहीं लगाएंगे, इसी तरह से इस्तेमाल करेंगे, तो ये मजबूत भी नहीं होगा। जब आप इसको चार्ज करके उठाएंगे ऊपर, तो ये जोड़ जो है खुल जाएगा, फिर वो सेल टूट जाएंगे, नुकसान करेगा। इसलिए इसमें एक्स्ट्रा प्लास्टिक भी लगाते हैं कि मजबूती भी आ जाए और जोड़ खूबसूरत भी लगे। ये देखें, इसकी हमने फिलिंग कर ली है। अब हम काविये की मदद से इसको लेवल करेंगे, और गर्म होने की वजह से ये जोड़ भी मजबूत हो जाएगा और ख़ूबसूरत भी लगेगा। ये देखिए, अब हम इसको जोड़ लगा रहे हैं, गर्म कर रहे हैं इसको ऊपर से। जैसे ही हम गर्म कर रहे हैं, ये लेवल में भी आ रहा है, खूबसूरत भी लग रहा है, और गर्म होने की वजह से ये जो है बॉक्स और टापे के साथ में जो है ना मिक्स हो रहा है, जोड़ को भी मजबूत कर रहा है। ये हम गर्म काविये की मदद से इसको हमने लेवल भी कर लिया, गर्म करके मजबूत करके जोड़ भी दिया। अब हम गीले कपड़े की मदद से इसको खुश्क करेंगे। गीला कपड़ा करके लगाने की वजह यही होती है कि ये जल्दी से खुश्क हो जाए, और ऊपर से हम लकड़ी की मदद से इसको प्रेस कर रहे हैं ताकि जोड़ मजबूत भी हो जाए और जल्दी से खुश्क भी हो जाए। अगर आप ऐसे ही ऊपर गीला कपड़ा लगा देंगे और इसको प्रेस नहीं करेंगे, तो ये जोड़ जो है खुश्क होने में भी टाइम लेगा और जोड़ इतना मजबूत भी नहीं होगा। गीला कपड़ा लगा के आप लकड़ी की मदद से आप ऊपर से प्रेस कर रहे हैं, इसलिए कि ये जोड़ मजबूत भी हो जाए और जल्दी से खुश्क भी हो जाए। ये देखिए, अब हम इसकी इसी तरह से छोटी साइड को भी जोड़ रहे हैं, बड़े वाली साइडें दोनों जोड़ दी हैं हमने। अब हम ये छोटे वाली साइड भी जोड़ रहे हैं इसकी। ये देखिए, ये हम इसका अपना ये एक्स्ट्रा प्लास्टिक जो है लगाने के लिए वही गर्म कर रहे हैं। ये देखिए, ये हम इसकी फिलिंग कर रहे हैं। अब हम इसको फिर से लेवल करेंगे ताकि ये खूबसूरत भी लगे और मजबूत भी हो जाए। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर भी गीला कपड़ा लगाएंगे। ये देखें, ये हमने गीला कपड़ा लगा दिया ऊपर से और प्रेस कर रहे हैं ताकि ये मजबूत हो जाए और जल्दी से खुश्क भी हो जाए। ये देखें, ये हमने पूरी बैटरी को जोड़ लगा दिया। अब हम इसकी सफाई करेंगे। जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक है साइडों में आया हुआ, जो इसकी खूबसूरती को ख़राब कर रहा है, ये देखें, ये हम इसको निकाल रहे हैं। ये देखें, ये बैटरी देखने में भी खूबसूरत लगेगी। इसी तरह से अब हम दूसरी साइड को भी साफ़ कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक है उसको निकाल रहे हैं हम। ये देखें, ये साफ़ हो चुकी है, ये बिल्कुल माशाल्लाह तैयार है बैटरी। अब हम इसमें एसिड डालेंगे और इसको चार्ज करेंगे। ये देखिए, अब हम एसिड डाल रहे हैं। अच्छा, इसमें फ़र्क है एसिड में। आप कंपनी वाली बैटरी देख लें, उसमें जो एसिड डाला जाता है वो 1250 ग्रेविटी का होता है। जैसे कि हेडोमीटर की मदद से हम चेक करते हैं इसको, ग्रेविटी मीटर की मदद से। रिपेयर बैटरी में जो एसिड डलता है वो 1100 ग्रेविटी का होता है,
कम ग्रेविटी रखी जाती है क्योंकि इसको 12 घंटे के लिए चार्जिंग दी जाएगी।